अगस्त का महीना, 26 साल में सबसे ज्यादा बारिश। सतलुज, ब्यास और रावी तीनों नदियां मिलकर पंजाब को समुंदर बना चुकी है। लेकिन असली दर्द क्या है? न सेंटर से मदद, न स्टेट से। किसान अपनी जमीन बचाने के लिए खुद मिट्टी के बांध बना रहे हैं। सिख संगठन बाढ़ में फंसे लोगों तक खाना पहुंचा रहे हैं। मतलब पंजाब के लिए आज सिर्फ पंजाब के लोग ही लड़ रहे हैं। पर सोचो, जो पंजाब और सिख हर मुश्किल घड़ी में देश के साथ खड़े रहे, आज उनके साथ कौन खड़ा है? अफगानिस्तान के लिए ट्वीट हो जाता है, विदेशी आपदाओं पर सिंपैथी दिख जाती है, पर अपना पंजाब, वो तो बाढ़ में डूब रहा है। और नेताओं की चुप्पी और भी ज्यादा चुभ रही है। पीएम से एक ट्वीट तक नहीं, मीडिया से एक हेडलाइन तक नहीं,